पबजी ऑनलाइन गेम विनर विनर चिकन डिनर के मुनफी असरात मैं हूँ आपका अपना फहद मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं जिसने भी हमारा यूट्यूब चैनल नहीं किया तो पबजी गेम के मुताबिक पबजी गेम जो की इस वक्त पूरी दुनिया में एक मशहूर तरीन गेम है मगर आज हम बात करेंगे पबजी गेम के मुनफी असरा के बारे में गेम आपको कहाँ से लेकर कहाँ तक पहुँचा सकती है जुलाई 2020 की सुबह की खबरों में एक मशहूर जमाना ऑनलाइन गेम पबजी के बारे में कुछ इस तरह से खबरें आई कि पुलिस के मुताबिक गाजी रोड पंजाब सोसाइटी लाहौर के रिहायशी 18 साल नौजवान शहरार ने खुदकशी कर ली वजह ये बनी कि शहरार को गेम खेलने से मना किया गया था मगर शहरार ने खुदकशी को तरजीह दी आप इस बात से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे बच्चे पबजी गेम के वजह से कहाँ जा रहे हैं पबजी गेम ना खेलो मना करने पर नौजवान खुदकशी कर लेते हैं आप इससे ही समझ जाए कि हमारा माशरा इस वक्त कहाँ पर खड़ा है हमारी आने वाली नस्ल किस तरह से इस मुल्क को चलाएगी जो कि अभी पबजी गेम में ही मसरूफ है जिससे ना सिर्फ उनकी तालीम मुतासर हो रही है मगर न दीन का पता ना दुनिया का पता सिर्फ पबजी ही खेलते जा रहे हैं नौजवान और बच्चों में पबजी वाजे रहे के काफी मकबूल गेम है जिसे पाकिस्तान समेत दुनिया भर में जुनून की हद तक खेला जाता है जबकि पड़ोसी मुल्क भारत में भी इस गेम के वजह से अमवात हो चुकी है मौजूदा दौर में हमारे दरमियान एक मोबाइल गेम बहुत ज्यादा मशहूर और मारूफ है जिसका नाम पबजी है इस गेम के खेलने का तरीका ये है कि इस गेम में सौ आदमी कार्टून की शक्ल में साल लेते हैं और वो आदमी हवाई जहाज के जरिए एक मखसूस जगह पर पैराशूट के जरिए उतरते हैं नक्शे में जगह जगह घर बने होते हैं और उन घरों में अलग अलग किस्म के हथियार मिलते हैं और उन हथियारों के जरिए इस गेम में एक बंदा दूसरे बंदे को अपनी चालाक और अकल से हथियारों के जरिए एक दूसरे को मारता है और वक्त के साथ गेम के अंदर एक बिजली के करंट का घेरा आता है जो कि बचे हुए कार्टून या अफराद को एक दूसरे से नजदीक करता रहता है ताकि लोग एक दूसरे के सामने आए और एक दूसरे को मार कर जीत हासिल करें आखिर में सौ में से एक आदमी बचता है जो कि वो जीत हासिल करने में कामयाब हो जाता है उस जीत पर उसको विनर विनर चिकन डिनर के खिताब से नवाजा जाता है ये दरअसल 1930 की दहाई के अजीम डिप्रेशन के दौरान बेक एलिजोई बाजू की तरफ से सामने आई थी ये मायूस मायूसक जुआरी चिकन डिनर जीतने की उम्मीद में जो कुछ भी करते थे उस पर शर्त लगाया करते लिहाजा आज भी पबजी गेम जीतने वाला बंदा उन जुआरियों की तरह बहुत खुश महसूस करता है उसके खेलने में ना कोई दीनी और ना कोई दुनियावी फायदा है मतलब के जिस्मानी वर्दिश वगैरह ये महज़ वक्त गुजारने के लिए खेली जाती है और उसको खेलने वाले आमतौर पर यानि जो इस कदर आदि हो जाते हैं कि फिर उन्हें उसका नशा सा हो जाता है और वो दीनी बल्कि दुनियावी अमूर से भी गाफिल हो जाते हैं मुशाहिदा ये सामने आया है कि जो लोग इस गेम को बार बार खेलते हैं उनका जहन मुनफी होने लगता है और वो गेम की तरह दुनिया में भी मार धार वगैरह सोचते रहते हैं जिसके कई वाकत मासी में हो चुके हैं मगर आज कल भी ये वाक्यात अक्सर होते रहते हैं जो कि मामूल बना हुआ है अगर सवाल किया जाए कि ऐसी गेम्स को कैसे खेलने से रोका जाए अक्सर वालदेन अपने बच्चों को मार धाड़ करके खेलने से रोकते हैं मगर उसकी वजह से उनके बच्चे या तो खुदकशी कर देते हैं या तो अपना घर छोड़कर कहीं भाग जाते हैं या तो बुरे लोगों की सोबत में आ जाते हैं तो इसको किस तरह से रोका जाए तो वो भी तरीका हम आपको बताएंगे कि आप अपने बच्चे को किस तरह से खेलने से रोक सकते हैं तो जो बच्चा खेल खेलता है और आपकी नहीं मानता तो आप कोई उसका ऐसा दोस्त जो उसका हम भी हो और उसका अच्छा दोस्त बेस्ट फ्रेंड हो उसको तलाश करें और वो उसको बेहतर समझा सकता है जिनसे उनका दिली लगाव हो और कुदरती हकीकी दोस्त हर एक का होता है जो कि असर रखता है आप शायद ना जानते हो कि जितना दूसरी कंट्रीज में नौजवानों का रेशो नहीं जितनी तादाद में पाकिस्तान में नौजवान हैं अक्सर दूसरी कंट्रीज में 18, 19 एज वालों का रेशो सबसे ज्यादा होता है मगर पाकिस्तान वो वाद मुल्क है जहाँ पर नौजवानों का रेशो और मुल्कों के मुताबिक बहुत ही ज्यादा है तो आप सोचे हमारे नौजवान पबजी गेम में लग जाएंगे तो क्या हमारा मुल्क तरक्की कर पाएगा ना तो वो कुछ बन पाएंगे ना मुल्क का नाम रोशन कर पाएंगे ना उनका कहीं तालीम में भी दिल लगेगा और ये हमेशा एक जगह पर बैठकर ये पबजी ही खेलते रहेंगे और दूसरी कंट्रीज वाले हमसे बहुत ज्यादा आगे निकल जाएंगे तब हमारे पाँव निकल जाएंगे जब हमारे ऊपर दूसरी कंट्रीज के लोग काबज हो जाएंगे और हम गुलाम बन चुके होंगे अंग्रेज चाहता ही ये है कि पाकिस्तान का जो नौजवान है वो इस तरह से नाकारा हो जाए आपने कभी ये सोचा है कि टच मोबाइल इतने सस्ते क्यों होते हैं और आजकल हर एक पाकिस्तानी के पास टच मोबाइल है ये ना सिर्फ हमारी सेहत पर असरअंदाज होता है और अक्सर हमारे डिप्रेशन का भी सबब टच मोबाइल ही बनता है तो मोबाइल का कम से कम यूज करें और पबजी गेम को खेलना बंद करें अगर आप नहीं चाहते कि आप जहनी मरीज बन जाएं, आप डिप्रेशन का शिकार हो और आप नाकारा बन जाएं, तो इस पबजी गेम को छोड़ दें और जिस्मानी वर्जिश की गेमें खेला करें जैसे कबड्डी क्रिकेट और बहुत सारी जिससे आपका जिस्म हमेशा हेल्दी रहे और खून भी बनता रहे और आप बीमारियों से भी बच सकें यकीनन आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करके बताएं और लाइक ज़रूर करना अपने दोस्तों को शेयर करना मत भूलें सब्सक्राइब करें फहादीज़ इन्फो यूट्यूब चैनल और प्रेस द बेल आइकन ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे